है आपकी आवाज मालेगा प्रस्तावित अठाईशी कोटी भुयाारी गारी काम भूमि पूजन लोगलेगा मंत्री दादा भुसे प्रतिपादन क्या ये कार्यक्रम तो मौसम नदी में शहर में होना चाहिए था ताकि पूरे शहर को ये मालूम पड़े क्या इतनी बड़ी योजना शहर के लिए अंजाम देने जा रही है मालेगाव शहराच्या प्रस्तावित भुयारी गटारीच्या प्रथम टप्प्यातील कामाचा शुभारंभ दिनांक चार मार्च सोमवार रोजी तालुक्यातील मालदे शिवारातील संवदगाव परिसरात ग्राम विकास राज्यमंत्री दादा भुसे यांच्या हस्ते करण्यात आला भुसे यांच्यासह आमदार आसिफ शेख महापौर शेख रशीद यांच्या हस्ते कोण शिला अनावरण करण्यात आले मुंबईची फॅजलपेठ आता मालेगाव मध्ये पुरुषांसाठीचे एथनिक वेअरच प्रशस्त शोरूम आर डिझायनर स्टुडिओ कॅम्प रोड मोसम शेजारी मालेगाव प्रथम शहर अभियंता कैलास बच्चाव यांनी योजना मंजुरी निधी व कामाचे टप्पे यांची माहिती दिली आमदार शेख यांनी प्रारंभिक योजना मंजुरीची माहिती दिली दो हजार बारा के अंदर जब कांग्रेस और शिवसेना हम लोगों ने मिलकर महानगरपालिका के ऊपर सत्ता के ऊपर हम आए तो उस वक्त तो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम थी वो थी यूआईडी एस एस एम टी स्कीम सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम थी और हमने ठहराव पारित किया ठहराव मंजूर किया प्रपोजल को तैयार किया और बायकायदा सेंट्रल गवर्नमेंट तक हमारा प्रपोजल गया और आज के मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर उस वक्त के केंद्रीय नगर विकास मंत्री कमलनाथ साहेब उस वक्त ग्राम ए, अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर थे और 2014 में आचार संहिता पार्लियामेंट की लगने ही वाली थी उस समय पे उन्होंने यू एस की

मैं समझता हूँ विकास का अगर इतिहास लिखा जाएगा तो आज का दिन सुनहरे अक्षरों से लिखा जाएगा अमृत योजना का ही दूसरा फेज स्वच्छता के लिए जिसमें 25 परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन रहेगा कॉर्पोरेशन का 25 परसेंट स्टेट गवर्नमेंट राज्य सरकार और 50 परसेंट केंद्र सरकार हमारे शहर भी पहिले गटर का काम शायद पच्चीस एक साल पहिले हो चुका है है और कुछ गली में अभी भी गत्र अभी भी भी गटर बनी हुई तर महापालिकेच्या इंजिनियर बांधवांना मी सांगू इच्छितो कि पूर्वीची जी भुयारी गटर आहे त्याचा वापर या योजनेमध्ये आपण करू शकतो का त्याचाही आपण अभ्यास करावा कि जेणेकरून याची कॉस्ट पण आपल्याला कमी करता येईल ती योजना ये ही त्याचे पाईप आणि ते जर अस्तित्वात चांगले असतील तर त्याचाही पुनर्वापर आपण करू शकतो का त्याचाही आपण अभ्यास करावा मैं महापौर साहब को विनंती कर रहा था कार्यक्रम तो मौसम नदी में शहर में होना चाहिए था कि पुरे शहर को ये मालूम पडे इतनी बडी योजना हमारे शहर के लिए अंजाम देने जा रही है लेकिन आचार संहिता के बाद मैं समझता हूँ नदी में एक बड़ा आ, जब पाइपलाइन डाली जाएंगी तो एक बड़ा कार्यक्रम शहर में ताकि पूरे शहर वासियों को एक आनंद की बात भी इस माध्यम से मैं समझता हूँ जाएगी जैसे हर गली का जो ग, गंदा पानी है जो भी सेवरेज है वो अंडरग्राउंड ड्रेनेज से जाएगा हर कॉलोनी का हर गली का वो जो बड़े नाले हैं उसको मिलाया जाएगा बड़े नाले की बड़ी पाइपलाइन रहेगी वो बड़ी पाइपलाइन में से नदी की तरफ या जो भी उतार स्लोप होगा उधर हो जाएगा बहुत सारे बड़े नाले अभी नदी में मिलते हैं तो नदी में से जो जहाँ पर वो मिलते हैं, वहां पर कैच करके वो नदी के स्लोप के माध्यम से लाए जाएंगे और उसको ट्रीटमेंट करके जैसे किसानों के लिए खत तैयार किया जाएगा और जो पानी स्वच्छ साफ पानी करके वो किसान के खेती के लिए दिया जाएगा मैं समझता हूँ ये पूरी स्कीम ऐसी है जैसे भी पहले भी अपना वह हो चुका लेकिन अंतिम अंजाम तक वो योजना पूरी नहीं हुई तो सरकार ने निर्णय किया हम उल्टा जाएंगे तो जो फिल्ट्रेशन प्लांट है जो स्वच्छता का प्लांट है वो पहले बनाएंगे और जो नाले नदी में मिलते हैं वो नाले कैच कर कर ये फिल्ट्रेशन प्लांट तक आएंगे ये पहले फेज पे काम किया जाएगा सेकेंड फेज में जो नाले गांव में गए हैं उधर अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम बिछाई जाएगी और थर्ड फेज मे जो कॉलनी का जो पाणी योजना पूर्ण केली जाणार आहे मला आनंद होतो की कॉर्पोरेशनने याच्यामध्ये योगदान दिलंय सर्व लोकप्रतिनिधींनी पाठपुरावा केला राज्य सरकारने पण त्याला मान्यता दिली आणि केंद्र सरकारचे पण मी आभार व्यक्त करतो की त्यांनी अपने मालेगा समावेश अमृत योजना मध्य ई बाइक करा महागड़िया इंजन सुचका बिना परवाना प्रदूषण फ्री फुल चार्ज धावा आता एक से किलोमीटर युटिलिटी व्हीकल मोतीबाग बाग नाका जवर जुना आगरा रोड मालेगाव आज का बहुत अच्छा दिन है हम सब लोगों के लिए यहाँ पे बहुत एक अच्छी योजना हमारे मालेगा शहर के लिए आई है शायद बहुत कम शहर ऐसे उनको इसमें बड़ी योजना मिलती है अंडरग्राउंड सीवरेज ये जो होता है ये लास्ट स्टेज होता है किसी भी शहर का ये लास्ट स्टेज होता है मैं बनाते हैं गटर बनाते हैं फिर फ्लाईवर बनेंगे सब बनेंगे लेकिन अंडरग्राउंड कठिन काम होता है उसको बहुत हाई टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की तरह से काम करना पड़ता है उसको खर्चा भी बहुत ज्यादा आता है और इतने आसानी से किसी को मिलता नहीं है मालेगांव को ये मिला है ये अपना भाग्य है आप सभी लोग जो यहाँ पे जागरूक नागरिक हैं, वो यहाँ पे उपस्थित रहे सबका भी मैं आभार व्यक्त तो करता हूँ हेलो मालेगांव, ये है आपकी आवाज